पांडवो को तुम रखो मैं कोरवो की भीड से तिलक शिकस्त के बीच में जो टूटे ना वो रीड मैं सूरज का अंश हो के फिर भी हूँ अच्छूत मैं आर्या वर्थ को जीत ले ऐसाउं सूत पूत मैं उन्ती पुत्र हूँ मगर न हूँ उसी को प्रिये मैं इंद्र मांगे भीक जिससे ऐसा उंख्षत्री है मैं आओ मैं बताओं महाभारत के सारे पत्र ये भोले की सारी लीला थी किशन के हात सुत्र थे बलचाली बताया जिने वो सारे राज पुत्र थे काबिल दीखाया बस लोगों को उची गोत्र के तकी सोन्य को पिगला के डाल अशोन ते एक अंठ में नीची जाती होके कि या वेदका पठन तुने यही था गुणा तेरा तु सारथी का अंश था तो क्यूं छिपे मेरे पीछे मैं भी उसी का अंश था उची नीच की ये जड़वो अहंकारी द्रोन था वीरो की उसकी सूची में अरजुन के सिवा कोन था माना था माधव को वीर्तो क्यूं डरा एक लवय से मांग के अंगूठा क्यूं जताया पार्थभवय है रत पे सजाया जिसने कृष्ण हनुमान को योद्धाव के युद्ध में लड़ाया भगवान को नंद लाल तेरी डाल पीछे अंजेने यते नियती का ठोर थी जो दोनों वंद नियत उचे उचे लोगों मैं मैं ठहरा छोटी जातका खुद से ही अंजान मैं ना घर का ना घाटका सोने साता तन मेरा अभेद्य मेरा अंग था करन का कुंडल चमका लाल नीले रंग का इतिहास साक्ष है योद्ध मैं निपून था बस एक मजबूरी थी मैं वचनों का शोकीन था गर ना दिया होता वचनों मैंने कुंती माता को तो पांडवो के खुन से मैं धोता अपने हातों को सामदाम दंडवेद सुत्र मेरे नाम का गंगा मा का लाडला में खामखा बदनाम था कवरवो से होके भी कोई करन को न भूलेगा जाना जिसने मेरा दुखो करन करन बोलेगा भासकर पिता मेरे हर किरन मेरा सुवर्ण है वण में अशोक मैं तू तो खाली पर्ण है कुरुक्षेत्र की उस मिट्टी में मेरा भी लहुजीरन है देख चानक है उस मिट्टी को कणकण में करना है